वहीद आया था। हाँ फिर तो नंबर भी दिया होगा। हाँ लेकिन आपको कैसे पता? तुम्हारी शक्ल पे लिखा है। फिर तो मैंने जल्दी से मुंह धो करा था। अरे खुद ही ने तो कहा कि शक्ल पे लिखा है, अब ऐसा ना हो कि अब्बा पढ़ ले। तो जो कुछ पूछूंगा उसका सच सच जवाब देना, झूठ मत बोलना। क्या बात कर रहे हैं आप? जगह कौन था? इसकी असलियत जानने के बावजूद तुम चुपचाप खड़े हो आजाद? अरे तो मेरे साथ ऐसा, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। आपने खुद से हमेशा आजाद नहीं पाता। खलील ने मुझे जहेज की फर्ज भिजवा दी है। मेरा दिमाग पहले से खराब है, अब ज्यादा खराब मत करो। अब बेहतर है कि चली जाओ यहाँ से, मुझे कुछ सोचने दो। और अब आज ये बात किसी और से मत करना, समझी? क्या हुआ? वही जिसकी उम्मीद नहीं थी। तुम्हें जब पता था कि अब्बा गुस्से में, तो क्या जरूरत थी उनके पास जाने की? गुस्से की वजह जानने के बाद तुम्हें भी बहुत अफसोस होगा खलील साहब ने अब्बा को फहरिस्त पकड़ा दिया। फहरिस्त? कैसी फहरिस्त? जहेज की। जहेज? या तो हम बेवकूफ हैं या फिर हर शख्स ही अपना असल चेहरा छुपा कर। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा कि किसी को पहचानने में मैं इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकती हूँ। अच्छा वहीद का नंबर दो। आप उसको फोन नहीं करोगी? उसमें उसकी क्या गलती है? गलती ना सही, लेकिन उसे पता होना चाहिए उसके घर वाले क्या कर रहे हैं। नंबर दो मुझे। पहले अब्बा को बात कर लेने दो। बहुत देर हो जाएगी मुना, इससे पहले वो लोग इनकार करें, उनकी असलियत वहीद पर खुलना जरूरी है। आपको क्या लगता है वो अपने घर वालों के खिलाफ खड़ा हो जाएगा? जो शराफत मैंने उसकी आंखों में देखी है उसके बाद तो उसे स्टैंड लेना चाहिए। क्या हुआ? बैलेंस नहीं है मेरे पास। हाँ आपके पास तो बैलेंस ही नहीं है। अब मैं कल ऑफिस से जाके फोन करूंगी, फिक्र ना करो। तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? क्यों मुझे धोखा दिया? क्यों मेरे प्यार का मजाक बनाया? क्यों? मैंने तो तुम्हें अपना सब कुछ मानकर अपनी खुशियों की डोर तुम्हारे हाथों में थमा दी। वही डोर तोड़ दी। अच्छा नहीं किया तुमने। जो रिश्ता हम दोनों ने मोहब्बत से जोड़ा था तुमने उस रिश्ते की भी कदर नहीं की, उसका मान भी तोड़ दिया। ये तुमने बहुत गलत किया है ना, बहुत गलत।
ایسا نہیں کرنا چاہیے ہنا, میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا, کبھی کبھی. آزاد ابھی تک اپنے کمرے سے باہر نہیں آیا ہے. تو تمہیں کیا بے چینی ہو رہی؟ پریشانی والی بات تو ہے امی, آزاد نے کل سے اپنے آپ کو کمرے میں بند کیا ہوا ہے, نہ کچھ کھایا ہے نہ پیا ہے. فکر کیوں کرتی ہو؟ کچھ نہیں ہوگا اسے. کیسے فکر نہ کروں؟ آپ کو تو پتہ ہے آزاد میں میری زندگی بستی ہے, اگر اسے کچھ ہو گیا نا تو میں جیتے جی مر جاؤں گی. کیسی اول فول باتیں منہ سے نکال رہی, کچھ نہیں ہوگا اسے. تم دیکھنا میرا بیٹا انشاءاللہ بالکل ٹھیک رہے گا, اور ویسے بھی اب اس کی شادی ریما سے کروانی ہے, ڈھیروں خوشیاں دیکھتی ہیں اس کی. لیکن امی یہ سب کیسے ہوگا؟ آزاد کے اوپر سے تو اس لڑکی کا بھوت ہی نہیں اتر رہا ہے. اتر جائے گا, تھوڑا سا ٹائم دو, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. پتہ نہیں کب ٹھیک ہوگا, اس لڑکی نے تو آزاد پر ایسا جادو کر دیا تھا کہ وہ تو بالکل اس کا دیوانہ ہو گیا. تو شکر ہے کہ اس چالباز لڑکی کی ساری حقیقت ہمارے سامنے آ گئی. تو اچھا ہوتا کہ آزاد اسی وقت ہنا کو طلاق دے دیتا اور یہ قصہ ختم ہو جاتا, ہم سب سکون کا سانس لیتے. امی میں آپ کو بتا رہی ہوں, اب اس منحوس لڑکی کے قدم نا میں اس گھر میں اور آزاد کی زندگی میں نہیں پڑنے دوں گی. میرے گھر کے دروازے اب ہنا کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گئے. لیکن امی پھر بھی مجھے ڈر لگا رہتا ہے. کیسا ڈر؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہنا کوئی چال چلے اور آزاد اسے پھر اپنے گھر لے آئے. ایسا کبھی نہیں ہوگا, ابھی میں زندہ ہوں. اور فرض کر لو اگر وہ دوبارہ ہنا کو یہاں لے بھی آیا نا, میں اسے اتنا مجبور کر دوں گی کہ اس بار اسے ہنا کو طلاق دینی ہی پڑے گی. اور ریما اس کا کیا ہوگا؟ میں تو بس چاہتی ہوں کہ ریما اور آزاد کی شادی جلد از جلد ہو جائے. اس ہنا کی وجہ سے ریما کو کتنی اذیت کا سامنا کرنا پڑا. کاش ہم ان دونوں کی شادی پہلے کرا دیتے تو آج ہمیں یہ دن دیکھنا نہ پڑتے. آزاد اور ریما کی شادی بھی ہو جائے گی, تم اس کی فکر مت کرو. امی میں تو سوچ رہی ہوں کوئی اچھا سا موقع دیکھ کے آج ہی آزاد سے ریما کے بارے میں بات کر لوں. نہیں ابھی نہیں, ابھی آزاد کے دل میں ہنا کا غم تازہ ہے, تھوڑا سا وقت گزر جانے دو پھر بات کریں گے اسے. بس امی میں تو چاہتی ہوں کہ جلد از جلد یہ معاملہ ختم ہو اور ریما کو آزاد کا ساتھ مل جائے. انشاءاللہ ایسے ہی ہوگا, بس تھوڑا سا انتظار کرو, اور اس بار میں ان دونوں کے بیچ کسی کو آنے نہیں دوں گی. تو پھر چلیں نا امی, ہم آزاد سے بات کرتے ہیں ریما کے لیے چل کے. میں نے تم سے کہا نا ابھی نہیں, آزاد کی طبیعت کو جانتی ہو نا, اس کا موڈ بگڑ گیا تو اور پریشانی ہوگی. خاموش رہو تھوڑی. نہیں نہیں امی ٹھیک ہے, میں تھوڑا صبر کر لوں گی, لیکن میں اب ریما کو کسی اذیت میں نہیں دیکھ سکتی. ٹھیک ہے پھر تم تھوڑا سا صبر کر لو اور مجھے اس سے بات کر لے. مجھے امید ہے کہ اس بار ایسا کچھ نہیں ہوگا, میں اسے منا لوں گی ریما سے شادی کرنے کے لیے, تو فکر مت کرو. پتہ نہیں وہ کون سا منحوس دن تھا جب آزاد اس لڑکی کو اس گھر میں لے کر آیا. مجھے پتہ ہوتا نا کہ وہ لڑکی اتنی چالیں چلے گی اور میرے بیٹے سے چھپ کے شادی کر لے گی تو میں اس کو اس گھر میں کبھی نہیں گھسنے دیتی. صحیح کہہ رہی ہو, ہنا کی معصومیت میں تو میں بھی بے وقوف بن گئی. اچھا خاصا وہ اسے ہاسپٹل میں چھوڑ کے آ رہا تھا, ارے میں نہیں اسے کہا کہ لے کے آؤ. بس میری تو یہی دعا ہے کہ ہنا کی وجہ سے جو آزاد کی زندگی میں دکھ اور غم آئے, ریما اپنی محبت سے وہ سارے دکھ اور غم آزاد کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نکال دے. رات بھر آپ کروٹیں بدلتے رہے, ٹھیک طرح سے سوئے بھی نہیں, آخر ایسی کیا پریشانی ہے؟ جانتی تو ہو تم پریشانی کی وجہ. وہ میں سوچ رہی تھی کہ آپ خود کہاں مارے مارے پھریں گے, آپ رکیہ سے کیوں نہیں بات کرتے؟ مشورہ تو اچھا ہے, میں بھی یہی سوچ رہا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تم دیر سے کیوں آئے تھے؟ نہیں ابو میں تو ٹائم سے آیا تھا. اچھا وہ کل اقبال صاحب آئے تھے یہاں, بلکہ میں نے انہیں بلایا تھا. کیوں خیریت؟ ہاں وہ اس جمعے کو تمہارے نکاح کی تاریخ طے کی تھی,
मगर तुम्हारी अम्मी ने कहा कि हम इतनी जल्दी तैयारी मुकम्मल नहीं कर सकेंगे, इसलिए वक्त को आगे बढ़ा दिया। जैसा आप लोगों को मुनासिब लगे, लेकिन ये सब आप मुझे क्यों बता रहे हैं? इसलिए कि इकबाल साहब अगर तुमसे पूछें तो तुम्हें वजह मालूम होनी चाहिए। क्यों, ठीक कह रहा हूँ ना बेगम? जी जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और हाँ, जब तक हम तारीख तय नहीं कर लेते तुम इकबाल साहब के घर नहीं जाओ। अब्बू, अब मुझे लग रहा है कि आप दोनों मुझसे कुछ छुपा रहे। छुपा नहीं रहे, समझा रहे। और वैसे भी मामला तय हो जाने से पहले तुम्हारा वहां जाना आना ठीक नहीं है। जी ठीक है। मोहब्बत हासिल करना कितना मुश्किल है, इस बात का अंदाजा मुझे बखूबी हो चुका है, लेकिन मैं हिम्मत हारने वालों में से नहीं हूं। मैं आजाद का प्यार हासिल करके रहूंगी, फिर चाहे उसके लिए मुझे किसी भी मुश्किल से क्यों ना गुजरना पड़े। जिस तरह हिना इस घर से निकली है, ऐसा ना हो आजाद उसे वापस ले आए। मुझे उसका ऐसा कोई बंदोबस्त करना होगा कि वो उसकी जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए निकल जाए। और यही सही मौका आजाद के दिल में हिना के लिए नफरत की आग को मजीद भड़काने का और अपनी चाहत उसके दिल में पैदा करने का। मुझे आजाद से बात करनी चाहिए, उसे इस वक्त मेरे सहारे की जरूरत है, उसे मेरी जरूरत है। तुम्हें बहुत बुरा लग रहा है, मैं तुम्हारा दुख समझ सकती हूँ, क्योंकि मैं खुद भी इसी दुख से गुजर रही हूँ। पर मैं तुम्हें इस हाल में नहीं देख सकती आजाद। पता है आजाद, सबसे ज्यादा दुख की बात क्या होती है? जब आप दिल से किसी को अपना मान लें और वो आपका ना बन सके। और उससे भी ज्यादा तकलीफ दे बात पता है क्या होती है? कि आप उसे अपना मानकर अपना लें और बाद में पता चले कि वो आपका कभी था ही नहीं, आप उसके दिल में बसते ही नहीं थे। या मेरा मजाक उड़ाने आई हो? तुम्हें लगता है मैं तुम्हारा मजाक उड़ाऊंगी आजाद? मैं और तुम तो एक ही कश्ती के सवार हैं आजाद। हम दोनों ने ही ऐसे लोगों को चाहा जिनके दिलों में हम थे ही नहीं। भले तुम मुझे अपना ना समझो, लेकिन हमारा साथ तो बहुत पुराना है। तुम चाहो तो मुझसे बात कर सकते हो, अपना दुख शेयर कर सकते हो। बोलो आजाद, तुम मुझसे बात करना चाहोगे?
मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, प्लीज चले जाओ यहाँ से। नहीं, मैं तुम्हें साल में अकेला नहीं छोड़ सकती, तुम दोस्त हो मेरे, मंगेतर हो। हम दोस्त थे रे, अब तुम हिना से शादी के बाद अब तुम मेरी मंगेतर भी नहीं रही, प्लीज चले जाओ यहाँ से। साथ तुम्हें हो क्या गया है? तुम एक लड़की की वजह से सब कुछ भूल गए। चाहती क्यों नहीं हो तुम? आजाद, तुम उस धोखेबाज लड़की के प्यार में इतने अंधे हो चुके हो कि मुझे यहाँ से जाने के लिए कह रहे हो, उसे ठीक से बात तक नहीं कर रहे। मैं बचपन की दोस्त हूँ तुम्हारी, क्या तुम ये दोस्ती खत्म करना चाहते हो? हाँ, हाँ, मैं सब खत्म करना चाहता हूँ, मेरा एतबार हर रिश्ते से हो चुका है। मुझे तो लगता है कि तुम उस पर अभी भी एतबार करके बैठे हो जिसने अपनी जिंदगी की इतनी बड़ी सच्चाई तुमसे छुपाई। तुम्हारी आंखों में धूल झोंकी। तुम गलत समझ रहे हो उसे। अगर मैंने उसे मौका दिया होता, वो मुझे अपनी हकीकत बता सकती। क्या हिना के किरदार को समझने के लिए इतना सब कुछ काफी नहीं है कि वो किसी और की बीवी थी या किसी और की बीवी है या शायद उसके बच्चों की माँ भी हो? अभी भी वक्त है आजाद, समझने की कोशिश करो, वो एक बद किरदार लड़की है। बस हिना के बारे में मैं एक लफ्ज और नहीं सुनूंगा। मैंने सिर्फ हिना से मोहब्बत की है, किसी और के लिए मेरे दिल में और कोई जगह नहीं। तुमसे कह रहा हूं ना, जाओ यहां से। ठीक है, चली जाऊंगी, हमेशा हमेशा के लिए तुम्हारी जिंदगी से चली जाऊंगी। पर एक बात याद रखना आजाद, जिस तरह हिना ने तुम्हें धोखा देकर तुम्हें हर्ट किया, तुम भी बिल्कुल उसी तरह मुझे धुतकार कर मेरा दिल दुखा रहे हो। मैं जितनी मोहब्बत तुमसे करती हूँ उतनी शायद ही किसी न किसी से की हो। तुम शायद भूल रही हो कि मैं अब भी हिना के निकाह हूँ, वो अब भी मेरी बीवी है। जानती हूँ, बहुत अच्छे तरीके से जानती हूँ, और ये भी जानती हूँ कि किस तरह उस हिना ने तुम्हें अपने प्यार के जाल में फंसाया था। हिना ने ऐसा कुछ नहीं किया, उसे कोर्ट मैरिज के लिए मैंने मजबूर किया था। और वो इतनी आसानी से मजबूर हो भी गई। वाह आजाद, वाह। जब तक उसकी सच्चाई हमारे सामने नहीं आई थी, वो तुम्हारे साथ इस घर में हंसी खुशी रह रही थी। जैसे ही उसके किरदार पर सवाल उठने शुरू हुए, वो इस घर से भाग निकली। तुम खुद बताओ आजाद, तुमने उसे यहाँ से नहीं निकाला, मैंने उसे यहाँ से नहीं निकाला, फूफा और दादू ने उसे यहाँ से नहीं निकाला, फिर क्यों गई वो यहाँ से? और मुझे पूरा यकीन है वो यहाँ से निकलने के बाद भी अपने किसी पुराने आशिक के पास ही गई होगी। बस बहुत बोल लिया तुमने हिना के बारे में, अब और कुछ मत बोलो। तुमने कभी मेरी बात सुनी है आजाद? मैं हमेशा से तुम्हारे सामने हिना की सच्चाई लेकर आना चाहती थी, जो कि मैं ले आई हूँ। मैंने कहा ना, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता, चली जाओ यहाँ से। आजाद, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, हिना के किस्से को यही खत्म कर दो। मैं जब जब तुम्हारे मुंह से उसका नाम सुनती हूँ मुझे तकलीफ होती है। देखो, मैं नहीं चाहती कि उसकी वजह से तुम्हारी जिंदगी में और तकलीफें आए और मुश्किलात आए। इससे ज्यादा जिंदगी में और क्या मुश्किलात आए? लड़की को अपना सब कुछ समझा, उसके साथ अपनी जिंदगी गुजारना चाहता हूँ, लड़की धोखा देकर चली। आजाद, तुमने मेरे सीने में धड़कते हुए दिल की धड़कन को कभी महसूस करने की कोशिश ही नहीं की, जिस पर सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा नाम लिखा है। और हमेशा तुम मेरे आगे उस हिना को अहमियत देते रहे जिसने सिर्फ अपनी जात से दूसरों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है और तुम्हें धोखे में रखा है। आजाद, तुम एक बार हिना की यादों को अपने दिल से निकाल कर तो देखो, एक बार दादों की खुशियों के बारे में और फूफो के अरमानों के बारे में तो सोच कर देखो, और हो सके तो मेरे बारे में भी सोच कर देखना, फिर देखना तुम्हें सब कुछ ठीक लगने लगेगा।
जानता हूँ कि मेरी बातों ने और मेरे रवैये ने तुम्हें बहुत हर्ट किया। तुम्हें ही नहीं, मम्मी और दादू को, उनसे अपने किए की माफी मांग चुका हूँ और उन्होंने माफ भी कर दिया।